Hey guys, welcome to the new episode of Hashtag with Abhyangh. On today's episode, we are going to meet someone that I'm sure you absolutely love and follow. Today is the era of internet, and if you are hooked on to YouTube and Instagram and Facebook like all of us are, I'm sure you're definitely going to know him because he is one person who always makes us laugh. Someone who sensationalized the internet by his amazing Pammi Aunty, the one and only Ssumier Pasricha. Welcome, Ssumier. Welcome to the show. Welcome to Hashtag with Abhyangh. Thank you so much, Abhyangh. So, Ssumier, before we start, you know, I'm going to ask you the most simplest question because you've been a friend for the longest time. That did you ever think that you would become such a big internet sensation? Was it planned, or how do you handle? What do you think? Did you think will I become this? You know me from my time when I actually I kind of knew that something big is coming. That was kind of. Then you have the seventh sense. I don't even have the sixth sense. No, very frankly, I never expected that I will get in that this zone of coming on the world map kind of zone. But yeah, it's just happened. Least expected. और अभी जब ये इतनी सारी इतना सारा पागलपन तुम्हारे आसपास है, इतने सारे लोग हैं जो you know who love the all the characters that you play. You know, Pammi Aunty is one of them. But I have always told you that, you know, that Ssumier is more special because, you know, Ssumier can make hundreds of characters and, you know, hundreds of characters come alive. So that actually brings me to this interesting question that we want to know a little bit about your background. You know, how did you start into acting? Because I know that you are from Delhi and you are also in Australia. Mm-hmm. So I want to know, how did it all begin? Like, what was the whole journey like? Well, I never thought I'll become an actor. Okay. I never wanted to become an actor. Okay. I was pretty much convinced that I'll take over my dad's business and everything. And but I don't think so. Lots of people know that before thinking of becoming an actor, I wanted to become a singer. Oh. So my initial training is for music. You know, when I was like probably 7 or 8 years old in school, you know, they have those functions and then your teachers say, ki kaun gaata hai? And my name used to be on top because ye achha gaata hai. Oh, wow. So then my school teachers convinced my parents to get me a formal training for that. And so I started from Gandhar Vidyalaya, Vinay Chandra Madhukarle, who's Madhu's father. So I started learning Hindustani classical from him. And that's how I started doing all those, you know, you keep going for school, sends you for competitions and. तो जब भी गाने के लिए कोई बच्चा चाहिए सुमीर का नंबर सबसे पहले ओह सो दैट्स हाउ इट वाज एंड बाय द टाइम इन क्लास 10th माय स्कूल टीचर्स लाइक हाउस फंक्शंस दे वर प्लानिंग टू हैव अ प्ले एंड बैले एंड दैट्स आल्सो आई पार्टिसिपेटेड वेरी एक्टिवली दे लाइक तू अच्छी एक्टिंग भी करता तो क्यों नहीं करता मैं क्योंकि कभी की नहीं है यू नो स्कूल थिएटर सो दैट्स ऑल स्टार्टेड एंड देन अगेन स्कूल के अंदर और थोड़ा थिएटर किया बाय द टाइम आफ्टर माई स्कूल आई शिफ्टेड टू ऑस्ट्रेलिया बट वो आपके अंदर वो कीड़ा रह जाता है ना एक एक्टर का और गाने का सो आई कंटिन्यूड विद दैट इन ऑस्ट्रेलिया ऑल्सो एंड रादर आई रिप्रेजेंटेड इंडिया 3 टाइम्स इन द हार्मनी फेस्टिवल दैट एज एन एक्टर एज अ डांसर ऑल्सो एज अ सिंगर ऑल्सो सो वहीं से सब शुरू हुआ जब वापस आया तो प्रोफेशनल थिएटर शुरू किया पता चला कि कहीं पर कास्टिंग हो रही है एंड वन लेट टू अनदर एंड इन मुंबई बट हाउ डिड यू यू नो लैंड अप कमिंग इन टू मुंबई बिकॉज मुंबई इज नॉट सो ईजी और वेलकमिंग टू एनी वन एवरीबडी नोज दैट यू नो सो आई वॉन्ट टू नो कि पीछे के जो किस्से हैं यू नो स्ट्रगलिंग के किस्से कैसे रहे हैं बिकॉज आई नेवर यूज द वर्ड स्ट्रगल दैट्स अ नेगेटिव टर्म आई ऑलवेज से हार्डशिप हार्डशिप हाँ ओके आई नेवर यूज दैट वर्ड स्ट्रगल आई हेट दैट वर्ड एंड हम सब जानते हैं कि यू नो ससुराल सिमर का वॉज वन बिग टर्निंग पॉइंट यू नो बिकॉज दैट्स हाउ आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पीपल यू नो इवन नाउ रिकोगनाइज यू विद द वर्क दैट यू डिड एंड सो मेनी अदर कमर्शियल्स टीवी कमर्शियल्स यू नो ऑल ऑफ दैट ऑल्सो सो हाउ डिड इट ऑल वेंट अप टू दैट लेवल ओके सो कट टू बैक अगेन व्हाइल आई वॉज परफॉर्मिंग इन दिल्ली there was this play I was doing called Wo Din Wo Log. It was an Urdu play by Ismat Chugtai, directed by Sabina Mehta Jetli. So, वहाँ पर Shekhar Kapoor and Sohela Kapoor were sitting. So, they liked my work in that. They casted me for their musical play, which was called Mahim Junction. So, it was a musical play which I did for like 2 years. We traveled around the world for that play. And वहीं पर कभी Satish Kaushik ji आए थे.
एंड जनरली होता है ना, आप जब प्ले ख़त्म करके आप पता चलता है जी सतीश कौशिक जी आए हैं आपका प्ले देखने, हेलो सर ये ही रियली प्रेज माई वर्क एंड ही लाइक वेरी गुड एंड बेटा कभी भी बॉम्बे आओ ना मुझे कॉल ज़रूर करना. आई लाइक ओके. तो वो भी ख़त्म हो गई बात. उसके बाद साल डेढ़ के बाद मैं बॉम्बे वैसे किसी काम से आया था. ओके. तो मैंने कई बार फ़ोन कर लेते हैं, ऑफ कोर्स उन्होंने नंबर दिया तो कोई इतनी जल्दी फ़ोन तो उठाएगा नहीं, तो चलो बात ख़त्म हो गई. एंड उनके किसी असिस्टेंट का नंबर था मेरे पास, तो मैंने कहा सतीश जी, कहते वो तो बिज़ी हैं. मैंने कहा ऐसे ऐसे मैं आया था तो मैंने सोचा मिल लूँ. कहते कोई काम बताइए. मैं कह नहीं, उन्होंने कहा था कभी ऑडिशन देना होगा तो वो हेल्प कर देंगे. तो ही सर ठीक है मैं आपको बताता हूँ अगर कोई ऑडिशन आसपास हो रहा है तो. तो ही कॉल्ड मी आफ्टर लाइक 2-3 आवर्स कि वहाँ पर ना एक मूवी का ऑडिशन चल रहा है, अगर आपने जाकर देना तो दे दो. आई वेंट देयर एंड आई गॉट थ्रू दैट ऑडिशन एक्चुअली. ओके. एंड सो वेयर, सो उस मूवी की शूटिंग के लिए मैं मुंबई आना शुरू किया. एंड जब आप मुंबई में रहना चाहते हो, यू नो इट्स ऑलवेज सेड कि मुंबई हैज़ टू एक्सेप्ट यू. एंड मुझे मुंबई से उस टाइम प्यार हो गया. और एक वही बात है, कीड़ा दिमाग में अब घुस गया था कि अब ये भी ट्राई करना है लाइफ में. एंड यहीं रहना शुरू कर दिया, फिर गया ही नहीं कभी वापस. फैंटास्टिक. बट यू नो एज एज एन एक्टर, यू नो व्हेन आई सी यू प्लेइंग डिफरेंट डिफरेंट रोल्स एंड यू ऑलवेज आल्सो टॉक अबाउट इट, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डेवलप डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स. सो व्हाट इज योर होमवर्क और यू नो व्हाट इज योर स्टाइल ऑफ getting into a role or you know developing a certain character, how do you do that? I might sound very amateur here, but मैं जो भी करता हूँ मेरे ऑब्जर्वेंस से ही है. मैं जितने भी लोगों को देखा, अगर आप मुझे कहोगे कि आज ऐसा आपको रोल करना है, मैं वैसे बंदों को या उस टाइप की डॉक्यूमेंट्रीज या फिर यूट्यूब पे ऐसे लोगों को रिसर्च करता हूँ, बस देख के ही मैं कर पाता हूँ. उससे ज़्यादा आई डाउट कि मैं कहता हूँ अनलेस ऑल्सो इट ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर अ डायरेक्टर. फॉर मी आई एम अ डायरेक्टर्स पर्सन. आई लाइक व्हेन डायरेक्टर बोलता है ना कि सुमीर थोड़ा इसको और इंटेंस करो या कुछ ऐसा करो या वैसा. आई ट्राई टू फॉलो व्हाट डायरेक्टर वांट्स मी टू डू दैट. बाकी अपनी तरफ से आई डाउट मैं बहुत रिसर्च कर पाता हूँ. कंप्लीटली लाइक अ डायरेक्टर्स एक्ट. या आई प्रेफर बीइंग दैट, क्योंकि सबका एक विजन है. नहीं तो क्या होगा, मैं आज जो ये रोल कर रहा हूँ हो सकता है दूसरा रोल में भी वही छवि दोबारा दिखे मेरी. हाँ. और डायरेक्टर आपको ज़्यादा बेहतर जानता है, वो स्क्रीन पे दिखता है. तो दैट्स हाउ आई प्रेफर बीइंग डायरेक्टेड एज. यस. यू नो एज ऑफ नाउ आई आल्सो नो दैट यू आर डूइंग दिस वंडरफुल शो फॉर एकता कपूर. यू आर प्लेइंग सम वंडरफुल कपल ऑफ कैरेक्टर्स. फोर कैरेक्टर्स व्हिच इज अ बिग चैलेंज आई थिंक. हाउ डिड द होल थिंग कम अप एंड हाउ आर यू able to play 4 characters in one show? Well, thanks to Ekta, of course. हम लोग काफ़ी देर से वी वर प्लानिंग टू डू समथिंग एंड इनिशियली द आइडिया वॉज टोटली डिफरेंट. आई एम नॉट रिवीलिंग मच वॉट इट इज. सो इनिशियली द आइडिया वॉज टोटली डिफरेंट, पर 2 महीने बाद छूट गई. सो देन इट वॉज अगेन मज़ा नहीं आ रहा, कैन इट बी डन? सो मी वॉट यू थिंक? मैं क्या, मैं ऐसा ऐसा और सोच रहा हूँ 4 characters पम्मी की जिंदगी में लाने की. ही लाइक हाउ वॉट वी डू दैट? एंड मैंने कहा फिर करेगा कौन? ही लाइक यू विल ओनली डू इट. आई नेवर थॉट दैट आई विल डू इट. फॉर मी दे विल बी अ प्रॉपर कास्टिंग डन जो भी. एंड माई कंसर्न वॉज लाइक जो भी अगर आए पम्मी की जिंदगी में उसको पंजाबी समझ आनी चाहिए, बिकॉज शी इज़ अ वेरी हाइपर वेरी ओवर द टॉप काइंड ऑफ कैरेक्टर. और किसी को अगर वो कॉमिक टाइमिंग समझना है तो वो कैरेक्टर की बैंड बन जाएगी पूरी. तो शी इज़ लाइक बट आई वॉन्ट यू टू प्ले ऑल द कैरेक्टर्स. मैं करूँगा. शी लाइक या वाई नॉट? And I think so more than me being convinced for that, she was more convinced and for that. So yes, I'm playing 4 characters. One Pammi, yes. Pammi's son, yes. I'm playing a Maharashtrian bai. I'm also playing an old man of 70 years old. Oh, wow. So it will be something interesting to watch. Wow, wow. We are really looking forward to this. Yes. Absolutely. Yeah. And you know, because I kind of know you in your personal space, I know how much you enjoy doing your work. So that's my next question precisely, कि जब सुमेर जब काम नहीं करता तब क्या करता है? Like what are the things that you enjoy doing the most other than of course acting? You know, I know that you have a very strong you know love for photography, or for singing. Of course you told us about it. For dancing, because you're also trained in Kuchipudi dancing. Yes. So can you tell us something more about that? Well, I'm very happy actually, Abhyangh, that whatever I'm doing. यू नो लोगों का एक पैशन हॉबी अलग होता है और उनका एक प्रोफेशन अलग होता है. माई प्रोफेशन इज़ माई हॉबी, माई पैशन, माई एवरी थिंग. सो दैट्स द बेस्ट थिंग, बेस्ट स्पेस यू कैन बी इन. सो
अगर मैं खाली होता तो भी या तो मैं किताब पढ़ रहा होता हूँ या मैं कुछ ना कुछ गुनगुना रहा होता हूँ या मैं फोटोग्राफी के बारे में सोच रहा होता हूँ, दैट्स माई स्पेस. तो जैसे उस दिन पीछे मैं एक स्पा में गया था, स्टीम रूम स्टीम के अंदर बैठ के मैंने पम्मी का एपिसोड बना दिया. लाइक सो वेर एवर आई एम देयर आई एम थिंकिंग अबाउट वर्क बिकॉज दैट्स हाउ आई एंजॉय. सो सिंगिंग यस, मैंने 13 ईयर्स के लिए हिंदुस्तान क्लासिकल एंड कर्नाटक सीखा. देन कुचिपुड़ी यस फ्रॉम राजा राधा रेड्डी, 5 ईयर्स आई लर्न डांस फ्रॉम हिम. एंड फोटोग्राफी वंस आई डिड इट इन ऑस्ट्रेलिया एंड माई फ्रेंड्स लव्ड इट. तो फॉर मी इट इज़ द मोमेंट एनकरेजमेंट कम्स माई वे आई स्टार्ट डूइंग दैट वेरी सीरियसली. सो आई थिंक सो नाउ दीज आर द ओनली 3-4 जोन्स आई एम प्लेइंग वेरी सेफली. बट डांस पीछे रह गया, गाना फिर भी मैं करता रहता हूँ. यस और फोटोग्राफी यू आर स्टिल ड्यू टू शूट माई पिक्चर्स दो. यस यस. But other than this, like what is it that Ssumier loves to do? Because I know that you Ssumier loves to eat, loves to cook. I was just about to say that. your love for cooking, you're an avid traveler also. I love to travel a lot. मैं खाली नहीं बैठ सकता और मैं अकेला हमेशा travel करता हूँ. What is the reason for that? Reason ये है कि you would agree because actors का कोई schedule नहीं होता. True. कोई job नहीं है कि जाना जाना. If we are shooting, we are shooting. If we are free, free. So मेरा होता कि I know for next 3 weeks I'm not shooting at all. So it's like मैं plan बना लेता हूँ, चलो चलते हैं. अगर friends को मैं पूछता हूँ अगर they want to come with me, but 99% they say no because either they are in jobs or they are in business. They can't just go wherever they want. Right, exactly. So इसलिए मैंने वो चीज़ को दिमाग में बांध लिया, खुद का journey है, खुद ही करना है. And I love traveling. So every time I have some country in my mind, soon I'm planning to go to Portugal and Spain now. Wow. So again alone. Fantastic. And what about cooking? Because I know that you must be, of course, following a certain diet. You know, that doesn't look like. Of course, I know you work out and all of yeah. that. So, जो मैंने खाना खाया है, जो तुमने बनाया हुआ है, काफी बार. I'd like to know, you know, where does cooking come from and how do you connect to cooking so nicely? I love exploring different kind of food, whether it's Thai food, Italian food, Chinese, Indian तो आता ही है. And बचपन से मेरी मम्मी ने हम लोगों को इतना independent रखा है कि अगर भूख लगे तो खुद बनाओ. You know, she's like आज हम हैं या नहीं है. और मामा was not that working, but she was always busy some work or the other. So अगर नहीं होता तो हम लोग खुद बना लेते थे, at least हम मैगी और तब बना लेते थे, तब का time कह रहा हूँ. Then of course if you love eating food, I think so you should know how to cook also. Then you can actually tell ki isme kya spices kam hai ya kya kami hai. So Thai food, Italian, maine sabse pehle Italian ya Mexican food khaya hi America mein tha, and that too I'm talking was 93-94 ki main baat kar raha hu. Okay. And tab mujhe laga tha yaar ye kya hai, apni maggi hi sabse best hai ya jo bhi hai. But ultimately you start developing the taste. Now right. I love exploring food wherever country, whichever country I go. मेरा सबसे पहला एजेंडा रहता है यहाँ का खाने को मेन क्या है. That's it. You asked me that question right before getting here. खाने के लिए खाने में क्या है? I think so. All the actors we have common, we all love to eat a lot. मेरा पहला भी शूट किया था, मैं किसी भी शूट पे जाता हूँ पहले खाने में बता दो, बाद में सीन पड़ेंगे. Superb, superb.